नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल गाइडेंस में आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूँ। और गाइस मैं आज अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ MI A3 का, और इसमें आपको फुल रिव्यू भी दूंगा, तो ये वीडियो पूरा लास्ट तक का देखिए गाइस। यहाँ पे आपको बॉक्स कुछ इस तरह मिलता है गाइस। आपको यहाँ पे इस तरह आप देख सकते हैं MI A3 करके लिखा है, और आपको Android 1 का ब्रांडिंग नज़र आ रहा है। आपको देख सकते हैं पीछे की तरफ आपको मिल जाता है इसमें 48 MP का AI ट्रिपल कैमरा जो इसमें आता है गाइस, और फिंगरप्रिंट भी आपको इसमें अंदर मिल जाता है। तो मैं बहुत कुछ आपको दिखाऊंगा। तो ये मैंने वेरिएंट मंगाया 4GB प्लस 64GB वाला वेरिएंट, करीबन मुझे 13,000 में पड़ा है गाइस। इसको अभी खोलते हैं और अंदर आपको क्या क्या मिलता है देख लेते हैं। जैसे अब इसे हम खोल लेते हैं फटाफट से, चलो फटाफट से खोलते हैं हम इसे। तो बॉक्स इसमें अभी यहाँ पे साइड में रख देते हैं, और सबसे पहले आ जाते हैं हम इसमें, जो कि आपको ये मिल जाता है। इसमें आपको एक क्विक गाइड वगैरह आपको देखने मिलता है। यहाँ पे आपको सिम इंजेक्टर मिल जाता है गाइस इसके साथ। तो ये नॉर्मल सिम इंजेक्टर तो सब फ़ोन के साथ तो आता ही है। और यहाँ पे आपको क्विक गाइड्स वगैरह मिल जाते हैं, जो कि ये MI का क्विक गाइड है, जिसमें आपको फ़ोन के सारे स्पेसिफिकेशन लिखे होंगे। आप इसे पढ़ सकते हैं पॉज करके भी। और ये है गूगल असिस्टेंट, जैसे कि Android 1 ने इसमें आपको मिल जाता है ये। तो इसके अंदर आप पढ़ सकते हैं, इसमें हाइब्रिड सिम के साथ ही आता है। और इसके अंदर आपको एक कवर भी MI ने इसके साथ दिया है, और कवर देखोगे तो काफ़ी अच्छा है, क्वालिटी इसका काफ़ी अच्छा किया है MI ने, इस बार भेजा है कवर। तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे कवर भी इसका आप साइड में रख देते हैं। फिर आते हैं आप अपने मोबाइल की तरफ। मोबाइल गाइस आप देख सकते हो, तो काफ़ी अच्छा लगा है मोबाइल। इसमें स्लिप भी नहीं हो रहा है, और काफ़ी ग्रिप भी काफ़ी अच्छा पकड़ रहा था। तो आप इसे साइड में रखते और देख लेते क्या कुछ मिलता है। इसमें आपको मिल जाता है चार्जर आप देख लेते हैं कितना एम्पेयर का आपको वोल्ट का चार्जर मिलता है। आपको ये USB नॉर्मल चार्जिंग मिलता है। यहाँ पे आपको मिल जाता है 5 वोल्ट का चार्जर, यानी कि नॉर्मल चार्जर है गाइस। आप देख सकते हैं, आपको दिख रहा होगा 5 वोल्ट का चार्जर है। ये नॉर्मल चार्जर है, इसमें कुछ नहीं है। इसको आपको बैटरी मिल जाती है 4.30 mAh की बैटरी मिलती है, यानी कि 4030 mAh की बैटरी मिलती है। और इसमें आपको हाइब्रिड C वाला मिल जाता है, C पोर्ट वाला आपको मिल जाता है। इसमें आप देख सकते हैं, अगर मैं इसे खोल के बताता हूँ आपको, देख सकते हैं C पोर्ट वाला मिल जाता है। तो ये काफ़ी अच्छा है, इसमें दूसरे का चार्जिंग आप लगा नहीं सकते। तो ये अच्छा काम किया है मैंने। और ये भी साइड में रख देते हैं। आप बात करते हैं अपने मोबाइल की तरफ। मोबाइल को आप देखोगे तो इसमें आपको पीछे की तरफ आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लुक और काफ़ी मेटेलिक फिनिश आपको दिख रहा है यहाँ पे। और काफ़ी रेनबो कलर का एक ऑप्शन, बहुत सारे कलर का ऑप्शन मिलता है इसमें आपको। और हम इसे हटा देते और हम देख लेते। इसको मैंने पहले अनबॉक्स किया था गाइस, और मैंने पावर बूट कर लिया था। तो मैं आपको डायरेक्ट पावर बूट करके दिखा देता हूँ। ये आपको इसमें 6.3 इंचेस की आपको स्क्रीन मिलती है, विद 32 AI का कैमरा मिल जाता है 32। और यहाँ पे 48 और 2 MP का कैमरा मिलता है विद LED फ्लैश। और बाकी इसमें आपको कुछ नहीं मिलता। नीचे की तरफ देखोगे तो आपको यहाँ पे 2 स्पीकर और C पोर्ट, आपको चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है इसमें। जैसे कि मैंने बोला 4030 mAh की इसमें बैटरी मिलती है। और इस तरफ आप देखोगे तो वॉल्यूम और अप एंड डाउन और पावर बटन मिलता है। इस साइड आपको हाइब्रिड सिम मिलता है, इसमें भी आपको हाइब्रिड सिम दिया है। तो ऊपर की तरफ आपको एक 3.5 mm ऑडियो जैक, एयर ब्लास्टर और एक माइक मिल जाता है। तो काफ़ी ओवरऑल अच्छा है गाइस, काफ़ी ग्रिप अच्छा है, काफ़ी डिज़ाइन काफ़ी अच्छा बना है इस बार MI, काफ़ी अच्छा लगा। इससे हम फील आता है, काफ़ी अच्छा लुक है। और आप इसमें पावर बूट करते हो तो इसमें आपको HD+ की डिस्प्ले मिल जाती है गाइस। इसमें आपको स्नैपड्रैगन 665 का आपको प्रोसेसर मिलता है, और काफ़ी अच्छा है और काफ़ी अच्छा बनाया है इसमें। और मुझे अच्छा लगा है बहुत। ये मोबाइल भी मैं पकड़ के अभी यूज़ कर रहा हूँ, आपको मैं इसमें सब कुछ बताने वाला हूँ। आप इसको इसमें Android P मिल जाता है, यानी कि आपको कुछ Android 9 करके ऑप्शन होगा, आपको कुछ वही मिल जाता है। आपको दिखा देता हूँ मैं आपको। तो आपको अबाउट फ़ोन में जाना है, सिंपली अबाउट फ़ोन में जाके आप इसमें जाइए, नीचे करोगे तो आपको मिल जाएगा मॉडल नंबर। यहाँ पे आपको सब कुछ लिखा है, आप देख सकते हैं Android 9 वर्जन पे चल रहा है, यानी कि एंड्रॉयड लेटेस्ट वर्जन है जो कि आपको Android 9 पे चल रहा है। तो इसे अब हम बैक कर देते हैं यहाँ पे। तो आपको मैं काफ़ी अच्छा दिख रहा है, यहाँ पे भी आपको दिख रहा है, लेकिन HD+ की इसको डिस्प्ले दी है, यानी कि 720 की डिस्प्ले। और कैमरा देखोगे तो कैमरा काफ़ी अच्छा है आपको इसमें, जैसे कि मैंने बताया कैमरा काफ़ी अच्छा है। आप मैंने सैंपल भी लिया है, तो आप सैंपल देख लीजिए एक बार। हे व्हाट्सअप गाइस, तो ये रिकॉर्डिंग Mi A3 से रिकॉर्डिंग हो रहा है फुल HD
तक आप इसमें रिकॉर्डिंग कर सकते हो 30 FPS पे। तो आप देख सकते हो कैसा अभी स्टेबल लाइट है जो देख रहा है, आपको दिख रहा होगा स्टेबलाइजेशन कैसा आ रहा है। तो आप देख सकते हो। मैं अभी पीछे के कैमरे से बताता हूँ कि आपको कैसा आ रहा है, ठीक है। तो गाइस जैसे कि देखा आपको, इसमें आपको सिंपली डबल टैप करना है। जो रिसेंट कैप आप ऊपर की स्वाइप करेगा तो आपको रिसेंट आएगा। तो अभी मैं आपको बताता हूँ आपको इसमें फिंगरप्रिंट कैसे लगाना और फेस लॉक कैसे इसमें लगाना है। सिंपली आप अपने सेटिंग्स में जाइए। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पे सिक्योरिटी लोकेशंस में जाना है। तो सिक्योरिटी लोकेशन में जाओगे तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ दिखेगा फिंगर लॉक। तो आपको इसमें नेक्स्ट करना है। सिंपली नेक्स्ट करने के बाद आपको 3 ऑप्शन मिलता है। तो मैं फिंगरप्रिंट प्लस पैटर्न लगाऊंगा, तो मैं यही प्रीफर करता हूँ। तो मैं लगा देता हूँ एक सिंपली एक पैटर्न, फटाफट से लगा देते हैं। और ये मैंने लगा दिया अभी। तो यहाँ पे आपको अभी फिंगरप्रिंट लगाना है, तो आपको शो ऑल नोटिफिकेशन करोगे, जो आपको चाहिए वो कर सकते हो। यहाँ पे आपको गाइस फिंगर अपना एक दबा के निकालना है, जब तक पूरा नहीं होता। दबाना है फिर निकालना है, दबाना और फिर निकालना है। तो ऐसे ही कर करके आप पूरा सेट कर सकते हो अपना फिंगर। तो फटाफट से हम कर लेते हैं एक बार। तो गाइस ये मेरा सेट हो चुका है, तो अब हम डन कर देते। तो एक बार हम देख लेते फिंगरप्रिंट कैसा खुल रहा है, कैसा वर्क हो रहा है। तो ये मैंने फिंगरप्रिंट लगाया, तो थोड़ा सा टाइम लिया है गाइस खुलने के लिए। इसमें एनिमेशन थोड़ा सा लेट हो रहा है। तो आप देख सकते हैं इसमें पहले मैं लगा रहा हूँ फिंगर तो एनिमेशन आ रहा है, लेकिन काफ़ी अच्छा क्विक खुल रहा है। तो अब हम यहाँ पे फेस लॉक भी लगा के देख लेते हैं गाइस। यहाँ पे नीचे की तरफ आपको फिंगरप्रिंट के नीचे फेस लॉक मिलेगा। तो उस पर सिंपली आप क्लिक कर दीजिए यहाँ पे फेस लॉक के यहाँ पे, और अपना जो लॉक डाला था आपने वो डाल दीजिए यहाँ पे। और इसमें 3, 2, 1 में आपको इसमें ऑप्शन मिल जाएगा। तो अभी फटाफट से हम लगा लेते फेस लॉक, तब मैं आपको बताता हूँ। नेक्स्ट कर दीजिए, और मैं फटाफट से फेस लॉक लगा देता हूँ, तो फिर बात करता हूँ गाइस। तो गाइस मैंने फेस लॉक लगा लिया है। तो मैं फेस लॉक ओपन करता हूँ कितना क्विक में ओपन होता है। तो ये मैंने अपना फेस लॉक लगाया, तो गाइस फटाक से खुल गया। अगर देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे मैंने फेस लगाया अपना और ये खुल गया। आपको दिख रहा नहीं होगा कैमरा में, लेकिन ये 1 सेकंड से भी कम मिनट में खुल रहा है गाइस। तो ये काफ़ी अच्छा है, फेस लॉक भी फास्ट काम हो रहा है इसमें। और इसमें आपको और कुछ नहीं है गाइस। और मैं आपको पूरा डिटेलिंग इसका बाद में दूंगा, फुल रिव्यू उसका और भी दूंगा गाइस। तो उम्मीद करता है ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर आपको ख़रीदना है तो मोबाइल लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, जाके आप खरीद सकते हो। तो इसका इनफिंगरप्रिंट बाहर भी रहता है, देखिए आप दिख रहा होगा आपको। फिंगरप्रिंट जैसे ही लगाओगे तो यहाँ पे आपका खुल जाएगा। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता है ये वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आती है इस वीडियो को जो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलता है एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।